चलो अनबॉक्स कर लेते हैं मीशो का सबसे सस्ता पार्सल। इसको ना मैंने जस्ट 80 रुपीज़ में बाय किया है। इसमें मैंने मीशो से ऑर्डर करा था जिंजर ग्रेटर, या फिर आप इसे चीज़ ग्रेटर भी बोल सकते हो। और इसका जो प्राइस था ना वो मीशो पर सबसे सस्ता था और इस पर मैंने कोई भी डिलीवरी चार्ज नहीं दिया है। मैंने इसको जस्ट 80 रुपीज़ में बाय किया है। अगर मैं इसकी क्वालिटी की बात करूँ ना तो बहुत ही अमेजिंग क्वालिटी है, साइज़ भी काफ़ी डिसेंट है। ये आपको मिलेगा फ्री साइज में, काफ़ी शार्प भी है। मैंने इसमें जिंजर को ग्रेट करके भी देखा था और आप लोग देख सकते हो कितने अच्छे से वर्क कर रहा है। मैं ये आप लोगों को डेफिनेटली रिकमेंड करूंगी। कोड एंड प्राइस आपको स्क्रीन पर मिल जाएगा। मैं मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। सी यू, बाय।